दोस्तों देखो देखो, जैसे ही ये लड़की मजे से लैस चिप्स को खाने वाली होती है, तभी लड़की का भाई तुरंत लड़की के पास आता है और उसे पत्ते खाने को दे देता है और चिप्स के पैकेट को ले लेता है। फिर लड़की को बहुत गर्मी लग रही होती है, तभी लड़की जैसे ही कोका कोला को पीने वाली ही होती है, तभी लड़का जल्दी से भागकर लड़की के पास आता है और लड़की को नारियल पानी पीने को दे देता है। फिर ये लड़की मार्केट से चॉकलेट को खरीद के ले आती है। फिर जैसे ही खाने वाली होती है, तभी लड़का तुरंत भाग कर आता है और लड़की को एक केला दे देता है और चॉकलेट को ले लेता है। फिर लड़की केला खाते हुए कहीं जा रही होती है। फिर लड़की जो देखती है ना, वो देखकर तो आप भी चौंक जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। ये लड़का तो छुपकर सब कुछ खा लेता है। फिर लड़की लड़के को बहुत मारती है।